हेलो किड्स, हाउ आर यू? वेलकम बैक विद अ न्यू वीडियो। चलो आज हम घूमते हैं और चलते हैं और देखते हैं कि नई कुछ टॉयज है कि नहीं। जाओ जाओ देखो, अरे ये क्या है? ओह, ये तो टॉय कलेक्टिंग बॉक्स है। शायद यहाँ और टॉयज भी मिलेंगे। तो चलो देखते हैं, हमें कुछ मिलेगा भी नहीं। तो हमने चलना शुरू किया और देखते हैं कि हमें क्या मिला। ओ, ये क्या कड़ी है इस हरी ग्रास में? ओ, ये तो ट्रैक्टर है। देखो, शानदार ट्रैक्टर। टेन टेन टाटा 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 टाटा, ये इस तरह घूमता है। कलेक्टिंग बॉक्स में पहला ट्रैक्टर आया। देखो, सुंदर सा ट्रैक्टर। अरे अब जाते हैं नेक्स्ट। तो चले घूमते घूमते हमने एक और चीज़ देख ली। ओह, ये क्या है? ये तो बेलचा है। ओह, ऐसे इस तरह काम करता है। खुदाई वगैरह में इस्तेमाल होता है। इसे ट्राली भी भरते हैं। वाह, कितनी खूबसूरत बेलची है। ये ब्लैक कलर की है। अब हम कलेक्टिंग बॉक्स लेके जाते हैं आगे और देखते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ मिलेगा कि भी नहीं। अरे जाओ जाओ जाओ, देखो सरसों के खेत में एक और चीज़। ये उल्टी रखी हुई चीज़ है। अरे ये तो पलट चुका है। ओह, ये तो एक सिवेटर है। शानदार और ब्यूटीफुल एक सिवेटर। ये काम करते करते थक गया था, सो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा है, इसलिए पलट के बैठा था। ओह, तो हो गई 3। अब जाते हैं और देखते हैं कि किड्स क्या कुछ और मिलता है कि नहीं। ओह हो, ये तो जख्मी हालत में बेचारा सो रहा है। ओह ओह, ये क्या है? ये तो मोटू पतलू वाली डंपर ट्रक है। ओह, और इसको ठीक भी करना पड़ेगा। इसका तो पूरा वो ख़राब हो चुका है। अब चलो इसे ठीक भी कर लेते। तो ये ऐसा ठीक हुआ। वो देखो, ये एक डंपर ट्रक है। वाह, तो खिलौने तो ज़्यादा हुए। देखो कलेक्टिंग बॉक्स में अब जाते हैं आगे और देखते हैं कि सब्ज खेत में हमें कुछ मिलते कि नहीं। ओह, ये तो बहुत हरिया है। और अब हमने एक और चीज़ देखी। ये भी एक डंपर ट्रक है। देखो कितना सुंदर और खूबसूरत है। देखो किड्स, बच्चों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी करें और शेयर भी करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू। तो अब हम बिल्कुल आगे जाने वाले हैं इस खेत में। तो देखो कि हमें क्या कुछ और मिलेगा भी नहीं। अब जाते जाते एक पलटा हुआ ट्रक मिल गया। और ये क्या है? वो इसे खोलना पड़ेगा। इधर ये है क्या इस ट्रक में? ये ऐसा खोला और ये कितना अच्छा दरवाज़ा है इसका। और ये इस तरह खोला और देखो, ये तो एनिमल है। और उस ओह, ये तो लान है। ओह, वापस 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 हो जाओ। शेर तुम्हें तो जंगल में होना चाहिए। इधर आप क्या कर रहे हो? ओह, बंद किया और वापस रखा। अब आगे चलते हैं कि हमें कुछ और मिलेगा भी या नहीं। तो चलते हैं इस जगह में। देखा कुछ पड़ा हुआ नजर आ। ओह, ये तो आर्मी वाला ट्रक है। तो बड़ा वाला ट्रक। देखो, दिस गनमैन। ओह, ये मेरे ख्याल में वो जो सप्लाई कर रहा है आर्मी को और आर्टिलर को, जो असला होता है। देखो, हमारा कलेक्टिंग बॉक्स बिल्कुल भरने वाला है। लेकिन हम तो अब बस करने वाले नहीं, हम और भी देखते हैं क्या हमें और कुछ मिलेगा भी या नहीं। शायद हमें कुछ और भी मिल जाए। इस सरसब्ज खेत में तो बहुत कुछ है बच्चों। अब आते हैं और ये देखा बच्चों, ये फिश है, पिंक कलर की फिश। देखो कितना अच्छा है। देखो, कमाल का फिश है। वाह,
چلو اس کو لے کے کلیکٹنگ باکس میں رکھتے ہیں. تو اس کو بھی جمع کیا اور آگے جاتے ہیں کہ کیا ہمیں اور کچھ ملے گا بھی یا نہیں. تو چلو لیٹس گو کڈس. چلو کڈس آؤ آگے گھومتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کچھ ہے آگے بھی یا نہیں. اوہ بہت فاصلہ طے کیا لیکن کچھ نظر نہیں آیا. اور ادھر دیکھو، یہ دیکھو، واہ یہ کتنا اچھا والا ڈمپر ٹرک ہے دیکھو. اور یہ بالکل ابھی بھی مٹی سے گندا ہے. دیکھو اس سے ایسا اندازہ ہو رہا ہے بچوں کہ اس پہ ابھی کام کیا ہے. دیکھو تو یہ ابھی بھی کام کر رہا ہے. چلو اس کو بھی کلیکٹنگ باکس میں رکھو. اور یہ سب آپ کے لیے ہے. کلیکٹنگ باکس بالکل بھر گئے اب اور آتے بھی نہیں شاید، لیکن ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اور کتنے ٹوائز ہیں یہاں پہ. تو چلو کڈس اور جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمیں کچھ اور ملے گا بھی نہیں. اس کھیت میں تو بالکل خاموشی ہے. اور یہ دیکھو مسٹر بین کار. آپ جانتے ہو نا مسٹر بین، اس کا کار ہے. اوہ یہ ابھی چل کے جمع کرتے ہیں کلیکٹنگ باکس میں. تو دیکھو اور مزید دیکھتے ہیں، یہ ہری گراس تو بالکل برابر ہے گاڑیوں سے. کڈس لائک بھی کرو، شیئر بھی کیا کرو ہماری ویڈیو کو. ابھی جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، ملے گا اور کچھ کہ نہیں. اور جاؤ جاؤ جاؤ، پلٹو پلٹو پلٹو، ادھر دیکھو. اور یہ کیا ہے، یہ تو بالکل خاموشی سے کھڑا ہوا ہے. دیکھو یہ کیا ہے، واو دس از جیپ. ہاں بالکل ریسنگ والا جیپ ہے بچوں. دیکھو پنک کلر میں ایک امیزنگ اور خوبصورت جیپ. تو چلو کلیکٹنگ باکس میں جمع کرتے اور ٹائم ضائع نہ کرے. آؤ اور بھی دیکھتے ہیں. آپ کلیکٹنگ باکس کو ساتھ لے کے جاتے ہیں. ادھر کیا ہے، اوہ ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے. آئی تھنک یہ جہاز ہے، جہاز اوپر سے آ کے ٹکرا چکا ہے. اور یہ پولیس کار ہے. اور یہ کیا ہے، یہ تو ایک اور بس کی طرح چھوٹا سی گاڑی ہے. دیکھو یہ چور ہے میرے خیال میں، اور یہ پولیس پکڑا جا رہا تھا تو سامنے سے پیٹرول اس میں ختم ہوا تھا تو نیچے آیا تو اس دونوں کو ٹکرا کے ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے. چلو رکھتے ہیں بچوں. کلیکٹنگ باکس بالکل بھر چکا ہے. اب ہمیں جانا پڑے گا گھر کو. اور آپ ایسا کریں کہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تھینک یو. اور ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو. گڈ بائے. ٹیک کیئر.